सेर और चूहा एक जंगल में सेर और चूहा अपने अपने घरों में रहते थे एक दिन सेर अपनी गुफा में सो रहा था घुमते घुमते अंजाने में वो सेर की पीठ पर चरकर खेलने लगा इसे से सेर जग गया उसने चूहे को अपनी पीठ पर चरहा देखा शेर पहुत नराज हुआ, उसने चुहे को अपने पंजो के बीच में डबोच लिया, चुहा हाथ जोर कर बोला महराज मुझ पर डया कीजिये, मुझे जिवित छोर डीजिये, सायद मैं कभी आपके किसी काम आऊँ चुहे की बात सुनकर, शेर जोर से हसा, उसने चुहे से पुछा, तुम मेरे किस काम आच सकोगे, तुम एक छोटे से चुहे हो, मैं इस वन का राजा हूँ, अच्छा, आज मैं तुम्हें छोर डेता हूँ, फिर कभी ऐसा काम न करना ऐसा कहकर सेर ने चुहे को छोड दिया, एक दिन जंगल में एक सिकारी आया, उसने जंगल में एक अस्ठान पर जाल फैला दिया सेर उस जाल में फस गया, वह जोर जोर से दाहारने लगा, चुहे ने सेर की दाहार को सुना तो वह भाग कर वहा पुचा चुहे ने जटपट अपने तेज दातों से उस जाल को काट डाला सिकारी के आने से पहले ही सेर जाल से छुट चुका था सेर ने चुहे को धन्यवाद दिया